आपने अक्सर देखा होगा कि अगर कोई छींक मारता है तो उसके पास में बैठे लोग उसे ब्लेस यू बोलते हैं। पर क्या आप जानते हैं वो ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल 1 मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। इसी कारण वो हमारे लिए प्रार्थना करते हैं। तो अगर अगली बार आप किसी को छींक मारते या स्नीज करते हुए देखें तो उनके लिए दुआएं मांगना ना भूलें।